शब बखैर जंगल के जानवर। जैसे ही सूरज दरख्तों के नीचे डूब गया, जंगल अपनी रात की नींद में बसने लगा। जानवरों ने हलचल मचा दी, शाम के मामूलात की तैयारी कर रहे थे। एक ऊंचे बलूत के नीचे बसी हुई एक आरामदेह अड्डे में खरगोशों का एक कुंबा इकट्ठे बैठा था। शब बखैर बच्चों, उमा खरगोश ने सरगोशी की। इसकी नर्म आवाज़ इसकी जमावहे को सुकून बख्श रही थी। करीब ही एक दानिशमंद बूढ़ा अलू शाख पर बैठा चांद की हल्की रोशनी में जंगल को बदलता देख रहा था। हिट-हुट, इसने नरमी से पुकारा, अपने दोस्तों को पुरम रात की दावत दी। एक शगुफ्ता जो अभी तक इसकी तकोदार टांगों पर गैर मुस्तहकम है, अपनी माँ के पहलू में डूब गया। गुड नाइट प्यारे, ओडव ने अपने बच्चे को सरगोशी करते हुए कहा। जैसे जैसे रात गहरी होती गई, जंगल में खामोशी बढ़ती गई। इसके घोंसले में एक गुलहरी घुमा गई। इसकी झाड़ीदार दम उसके गिर्द चुपके से लिपटी हुई थी। सो जाओ, और वो बुड़बुड़ाया। एक लुमड़ी उसकी मांद में आकर बैठ गई। इसकी आंखें बंद करते ही उसकी छेदने वाली निगाहें नर्म हो रही थीं। चांद हम पर नजर रखे, इसने सरगोशी की। दरख्त आहिस्ता से हल रहे थे, उनके पत्ते एक लोरी की सरसराहट कर रहे थे। रात की पुरसुकून आवाज़ों से घिरे जंगल की मखलूकात दूर हो गईं। छुपे हुए क्लियरिंग में फायर फ्लाइज का एक ग्रुप नाच रहा था। उनकी टिमटिमाती रोशनियां छोटे सितारों की तरह टिमटिमाती थीं। शब बखैर जंगल के दोस्त, ओ वो भड़क उठे। जैसे ही आखिरी फायर फ्लाई गायब हो गई, जंगल अंधेरे में नहा गया। सिर्फ चांद की चांदी की चमक से रोशन था। जानवर कल की मुहिम जोई का ख्वाब देखते हुए सो गए। रात की हुआ करकटों के नर्म गूंज से भरी हुई है, जंगल की सूई हुई मखलूक के लिए एक लोरी। दरख्त चौकस खड़े थे, पुरम रात के मुहाफिज। इस पुरसुकून दुनिया में सब पुरसुकून था, सब खामोश था। जंगल के जानवर आराम करते, अपनी शब बखैर की गर्मजोशी में लिपटे, यहाँ तक कि सुबह की रोशनी उन्हें नए सिरे से बेदार कर देती।